अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे आप सब। आज मैं आपको बताऊंगा एक BMW के बारे में जो पूरा मिसफायर होता है। इसमें अलग अलग तरीके का प्रॉब्लम है। वेनिस का प्रॉब्लम है, कभी कभी ऑयल जो लोग डालते हैं जैसे अच्छा क्वालिटी का ऑयल नहीं डालते हैं, बाद में वो या तो जल्दी सर्विस नहीं करता है, बाद में फिर क्या होता है ऑयल मोटा हो जाता है, बाद में उसका सोलेनोइड ख़राब हो जाता है, पूरा वाइब्रेशन होता है, तो लोग परेशान हो जाते हैं। उसका ट्रांसफर चेंज करता है, ऑयल चेंज करता है, सॉल्व नहीं होता प्रॉब्लम, लेकिन प्रॉब्लम रहता कुछ और। तो आज मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। तो पहले टेस्ट प्रोसीजर के साथ मैं पूरा बताऊंगा, स्कैनर के साथ में। तो पहले स्कैनर है, उसके बाद में प्रैक्टिकल है, तो उसका सोलेनोइड भी ओपन करूँगा, कैसा ख़राब है कुछ आपको बताऊँगा पूरा। तो वीडियो पूरा देखें, अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। तो गाइस ये BM है 523i। अभी देखिए इंजन इसका ACM। अब इसमें प्रॉब्लम है कि अभी कभी गाड़ी चालू करोगे तो मिसफायर होएगा, पूरा हिलेगा गाड़ी, कभी चालू भी नहीं होएगा। एक सेल्फ में 2-3 सेल्फ चालू करोगे चालू होएगा, बाद में पूरा वाइब्रेशन होगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ। अभी चालू करता हूँ, देखें अभी चालू हो गया एक सेल्फ में, लेकिन उसका वाइब्रेशन आपको दिखा देता हूँ। देखें ऑटोमेटिक है, देखिए कैसा इंजन हिल रहा है। कभी ओके है, कभी वाइब्रेशन है पूरा। अभी दो, अभी ओके है, थोड़ा टाइम के बाद फिर वाइब्रेशन होएगा पूरा। तो मैं वापस से एक बार स्टार्ट करता हूँ। अभी वापस स्टार्ट करता हूँ। अभी देखें कैसा इंजन आवाज़ कैसा आ रहा है, ये दिखाता हूँ। देखो देखो इंजन पूरा हिल रहा है थोड़ा थोड़ा। तो इसके बारे में आज हम चेक करेंगे क्या प्रॉब्लम है। एक्चुअली ये गाड़ी दूसरा गैरेज से है, दूसरा गैरेज में ऑलरेडी चेक किया है, 1-2 गैरेज में। अभी हमारे पास आया है तो हम चेक करेंगे इसको। ये गाड़ी ऑलरेडी कितना चल गया है, 1 लाख का ऊपर चल गया है, कुछ 1.5 लाख। चेक करते, इग्निशन ऑन कर देंगे। अभी गाइस हम चेक करेंगे विथ प्रोसीजर स्कैनर के साथ में। ये BMW का ओरिजिनल स्कैनर है, तो इसका थोड़ा चेक करेंगे। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन ये प्रोसीजर के साथ में, प्रोसीजर के जैसे कंपनी के जैसे हम चेक करेंगे। तो यहाँ से रीड कर लेते हैं, यहाँ पे ये कंप्लीट। ये इट्सा है, इट्सा ए सॉफ्टवेयर का नाम है। ओके कर लेते हैं। इसके लिए पहले मैंने एक वीडियो बनाया है, हाउ टू यूज इट्सा BMW स्कैनर, तो उसका लिंक मैं दे दूंगा, आप वहाँ से भी देख ले। इसको थोड़ा डिटेल में बताया मैंने, तो अभी मैं थोड़ा फास्ट बताऊंगा इधर। इसके आगे मैं प्रैक्टिकल भी बताऊंगा, ओपन करके कौन सा सोलोनाइड है, वायरिंग चेक करके पूरा प्रोसीजर के साथ में। तो ताकि वीडियो थोड़ा लंबा ना हो, इसके लिए मैं थोड़ा शॉर्ट करके वीडियो बनाऊँगा। तो देखिए अभी इसमें ये सारा फॉल्ट है। अभी ये वेनिस सोलोनाइड वॉल का फॉल्ट है, ये ओपन सर्किट है। कि एक्चुअली गाड़ी यहाँ पे आया तो ये इसका सॉकेट ओपन था, और क्योंकि दूसरा गैरेज से आया तो बहुत सारा उसमें फॉल्ट है। तो लोग ने चेक किया, तो हम फर्स्ट क्या करेंगे, एक बार क्लियर करेंगे, बाद में चेक करेंगे क्या फॉल्ट। तो यहाँ से फॉल्ट क्लियर कर लेते हैं फर्स्ट। तो ये डायरेक्ट कस्टमर से नहीं आया। अगर डायरेक्ट कस्टमर से आया तो हम डायरेक्ट फॉल्ट फाइंडिंग करेंगे। तो डायरेक्ट पहले एक बार डिलीट करेंगे, वापस चेक करेंगे। तो अभी देखिए ये पूरा फॉल्ट डिलीट हो गया। ये GME है, ग्रीन कलर है, कुछ फॉल्ट नहीं है। तो अभी एक बार चालू कर लेंगे, देख लेंगे। तो देखो ये फॉल्ट वापस आ गया है, देख लेते हैं क्या फॉल्ट है। यहाँ से क्लोज करके अभी टोटल इसमें 5 फॉल्ट है। तो अभी देख लेते हैं इंजन के साथ क्या फॉल्ट है। तो देखें ये फॉल्ट है, वेनिस लाइन फॉल्ट पोजीशन नॉट रीच।
यहाँ पे देखें, वन इज इनलेट कंट्रोल फॉल्ट, पोजीशन नॉट रीच। एक ये फॉल्ट है, एक कैटलिक कन्वर्टर का फॉल्ट है, और ये दोनों फॉल्ट इंजन का है। तो हम ये चेक करेंगे सेकेंड वाला, इसको यहाँ से बाद में यहाँ से कैलकुलेट टेस्ट प्लान करेंगे। अभी ये प्रोसीजर आ जाएगा, इसका प्रोसीजर के थ्रू हम चेक करेंगे। तो स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे, प्रैक्टिकल भी चेक करेंगे डायरेक्ट ओपन करके। तो अभी देखें, यहाँ वेनस के रिलेटेड ओनली वन टेस्ट प्लान आया, एक वेनस के लिए, एक कैटलिक के लिए। तो हम वेनस का फॉल्ट चेक करेंगे, क्यों मिसफायर है। तो इसको क्लिक कर लेते हैं, यहाँ से डिस्प्ले, अभी देखें ये इसका वेनस का सोलोनाइड है, ये सोलोनाइड है इसका वेनस का। अभी देखिए ये प्रोसीजर अभी आ गया है। तो फर्स्ट ये देखिए, ये इसका फॉल्ट कोड है। अभी हमें यहाँ से कंटिन्यू करना है, ये जगह से कंटिन्यू करेंगे। अभी देखें यहाँ पे लिस्ट आ गया है। तो फर्स्ट है फॉल्ट डाटा डिस्प्ले, बाद में चेक लाइन एंड प्लग कनेक्शन, चेक वेनिस वॉल, चेक टाइमिंग। तो हम वन बाय वन चेक करेंगे। पहला फॉल्ट डिस्क्रिप्शन, इसका डिस्प्ले चेक कर लेते हैं क्या है। यहाँ से क्लिक करके इसको कंटिन्यू कर लेंगे। अभी देखिए इसका डिस्प्ले आ गया है, ये फॉल्ट के रिलेटेड। देखिए ये पूरा फॉल्ट का, उसका फॉल्ट के रिलेटेड इसका डिटेल है। तो आप नीचे जाके इसका पूरा डिटेल चेक कर सकते हैं। और जो इसका एक्शन इन सर्विस रहता है, ये इसका पॉसिबल केसेस रहता है। तो अभी देखिए इसमें क्या क्या फॉल्ट हो सकता है। चेक वेदर वेनस सोलोनाइड सॉलिड, इफ हैव सॉलिड रिमूव ये, और रिप्लेस सोलोनाइड। आपको मतलब क्या क्या करना है। तो सोलोनाइड के ऊपर काम करना है, अगर कुछ सोलोनाइड ख़राब है तो रिप्लेस करना है डायरेक्ट। तो ये प्रोसीजर है उसका, तो उसको कंटिन्यू कर लेंगे। अभी हमें फर्स्ट हम उसका वायरिंग चेक करेंगे, लाइन एंड कनेक्टर। तो हम लाइन एंड कनेक्टर पे क्लिक करेंगे, सेकंड वन, यहाँ से कंटिन्यू करेंगे इधर से। इसको कंटिन्यू कर दिया। यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, चेक फ्यूज प्लग कनेक्शन एंड लाइन अकॉर्डिंग टू वायरिंग डायग्राम, रिपेयर ऑल प्लग कनेक्शन एंड लाइन इफ नेसेसरीज गो टू सिलेक्शन। तो बोल रहा है पहले फर्स्ट फ्यूज और उसका लाइन चेक करने के लिए। तो हमें फ्यूज और लाइन किधर मिलेगा, ये देखिए यहाँ पे फंक्शन है वायरिंग डायग्राम का। तो हम इस पर क्लिक करेंगे, ये वायरिंग डायग्राम आ गया। अब यहाँ कहीं भी एक क्लिक करेंगे, बाद में ये फुल स्क्रीन पे क्लिक करेंगे। फुल स्क्रीन हो गया। अभी इसको जूम कर लेते हैं, इसका फ्यूज चेक कर लेंगे कौन सा है। तो ये कैम शाफ्ट है, हमें कैम शाफ्ट नहीं चाहिए, हमें सोलोनाइड चाहिए फिलहाल। तो हम पहले फर्स्ट सोलोनाइड चेक करेंगे इनलेट का। ओके, ये एग्जॉस्ट है, ये इनलेट है। तो हम ये वाला सोलोनाइड चेक करेंगे। अभी इसमें देखिए, इसमें फ्यूज़ नहीं है, ये डायरेक्ट दोनों BCM से आएगा। तो दोनों लाइन चेक कर लेंगे ये, और देख लेते हैं इसके अंदर ये रिलेटेड टू है, एक दूसरे से रिलेटेड। तो हमको पहले फर्स्ट सोलोनाइड चेक करना पड़ेगा, बाद में ये पूरा वायरिंग चेक करना पड़ेगा। ये इसमें से ही प्रॉब्लम मिल जाएगा किधर है। तो देख लेंगे इसके अंदर कुछ फ्यूज़ है नहीं है, साइड करके उसको ऐसा। ओके, कुछ फ्यूज़ नहीं है इसमें। तो हमें वायरिंग चेक करना है डायरेक्ट। तो अभी हम ये वायरिंग चेक करेंगे। अब यहाँ पे देखिए ये सोलोनाइड इनलेट का 1 नंबर और 2 नंबर। 1 नंबर गया है 28 नंबर पिन में, 2 नंबर गया है 42 नंबर पिन में। ये दोनों BCM है, ये BCM है, ये BCM है। तो हम चेक करेंगे। तो फर्स्ट हम 1 नंबर वायर चेक कर लेंगे। एक वायर देखें यहाँ से इधर आया, ये कनेक्टर में। ये कनेक्टर चेक करने के लिए देख लेंगे X, इसका नंबर देख लेते हैं। ये नंबर है X6003 और इसका कनेक्टर है X6003। दोनों भी सेम कनेक्टर में है।
और ये 42 नंबर है, वो 28 नंबर। तो हम कोई भी एक जगह पे यहाँ पे क्लिक करेंगे उसका लोकेशन चेक करने के लिए। ये जगह पे यहाँ पे क्लिक कर दिया, ये जगह पे क्लिक किया, अभी उसका लोकेशन आ जाएगा। देखिए ये इसी हमको लोकेशन आ गया। अब इसमें तो अभी देखें ये X6003 ये कनेक्टर है बीच वाला इसका। तो ये देखें यहाँ पे ये दो बड़ा कनेक्टर, एक छोटा कनेक्टर, तो ये बीच वाला कनेक्टर है बड़ा। तो अभी देख लेते हैं ECM में। तो देखिए ये ECM में ये दोनों बड़ा कनेक्टर है, ये छोटा, तो ये बीच वाला कनेक्टर है। तो इसको ओपन कर लेंगे, ये ओपन कर लिया। तो थोड़ा बाहर ले लेंगे। ओके अभी मैंने ECM तो निकाल दिया कपलर। अभी इसका सोलोनाइट का लोकेशन देख लेंगे किधर है, जूम कर लेते थोड़ा। तो ये इनलेट का सोलोनाइट, तो ये जगह पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करो या तो यहाँ पे क्लिक करो, किधर भी क्लिक करो तो दिखा देगा लोकेशन इसका। ये कनेक्टर है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये लोकेशन है। तो ये देखें इसका जो पार्ट नंबर है ये Y6275 है। तो यहाँ पे देखने का Y6275 ये ऊपर वाला कनेक्टर है इनलेट का, ये नीचे वाला एग्जॉस्ट का है। तो हमें ऊपर वाला चेक करना है। ये देखें यहाँ से ऊपर वाला। तो गाइस ये देखिए ये जगह पे है ये कनेक्टर है। देखिए यहाँ पे 2 सोलोनाइट है, दिखा दो आपको। ये देखिए एक सोलोनाइट ये है, एक ये नीचे है। तो हमें ये वाला वायरिंग चेक करना है। तो ये निकाल देते हैं। ये देखिए ये निकाल दिया। ये वायरिंग चेक करेंगे। देखिए सोलोनाइट 2 सोलोनाइट ऊपर वाला निकाला है मैंने। तो इसका 1 नंबर फर्स्ट चेक कर लेंगे। तो 1 नंबर यहाँ पे नंबर दिया है ऑलरेडी, 1 मिनट दिखा देता हूँ आपको। ये रेड कलर जो है वो 1 नंबर है और येलो कलर है वो 2 नंबर। तो हम चेक कर लेते हैं। तो गाइस हमें मल्टीमीटर को पहले कंटिन्यूटी में रखना है। तो ये कंटिन्यूटी हो गया मोड। यहाँ पे ऐसा एक बार लगा के चेक कर लें, साउंड कंटिन्यूटी में है। ये कनेक्ट कर लेते हैं। तो गाइस ये 14 नंबर, ये देखें 1 मिनट कितना नंबर है टोटल, हमें चेक करना है इनलेट का। तो ये इनलेट का वॉल है। अब ये 28 नंबर और 42 ये दोनों एक ही कपलर में है। तो ये ECM है। तो यहाँ पे देखें ये कपलर में आएगा, ये वाले में, बीच वाले में। थोड़ा इधर ले लेता हूँ, इसमें आएगा। लेकिन अभी ये इसका कनेक्ट, तो गाइस ये कनेक्टर है। अभी यहाँ पे इसका पिन नंबर देख लेंगे। तो पिन नंबर देखने के लिए हमें कनेक्टर व्यू पे क्लिक करेंगे। तो इसका ये कपलर है, इसमें 28 नंबर देखेंगे किधर है। तो ये देखिए जो ये नीचे का हिस्सा है, यहाँ पे 1 नंबर स्टार्टिंग हुआ है, 2 नंबर, ये नीचे से यहाँ से 3 नंबर चालू हो गया। और दूसरा लाइन यहाँ से 17 नंबर है। तो यहाँ से 17, 18, ये 28 यहाँ पे आएगा कुछ करीब में। तो चेक कर लेते हैं। तो गाइस देखो मैंने कंटिन्यूटी मोड पे रखा है मल्टीमीटर। यहाँ पर मैंने 1 नंबर में कनेक्ट किया है, ये रेड वाले में। और ये देखें ये बाद में ये वायर मैंने कनेक्ट किया यहाँ पे 28 में। ये देखिए 28 में, लेकिन कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है इसमें। देखिए कुछ कंटिन्यूटी आ रहा है, दूसरा नहीं आ रहा है। दूसरा पिन चेक कर लेंगे, 2 नंबर। तो ये पिन है एक्स्ट्रा मेरे पास, तो ये मैं 2 में डालता हूँ। यहाँ से कनेक्ट कर लेता हूँ इसको। तो गाइस मैंने अभी ये 2 नंबर में सिलेक्ट किया, कनेक्ट कर दिया है। देखिए 2 नंबर में भी कुछ कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है। यहाँ पे देखिए मैंने अभी अलग रखा, पहला 28 पे रखा था मैंने, अभी 42 पे रखा। ये देखिए ऊपर में, पहले नीचे था। तो कुछ कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है। तो फिर भी 2 नंबर को हम चेक कर लेते हैं यहाँ से अलग अलग पिन में डाल के कितना नंबर में आ रहा है। तो यहाँ से चेक कर लेते हैं किसमें आ रहा है या नहीं आ रहा है, देख लेते हैं ऐसा।
क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि वायरिंग डायग्राम के हिसाब में कुछ पिन अलग नंबर में देता है, लेकिन ये ओरिजिनल सॉफ्टवेयर ऐसा तो नहीं आना चाहिए। देखें इसमें आ रहा है, साउंड आ रहा है, देखिए इसमें। तभी ये पिन नंबर देख लेते हैं कितना नंबर पिन है ये। तो ये कुछ है यहाँ से 56 नंबर है कुछ, तो कंप्यूटर में देख लेते हैं इसका कुछ 56 नंबर में और दूसरा वायर है कुछ उसमें। हाँ गाइस ये देखें, यहाँ पे देखो एक चीज़ प्रॉब्लम है। देखें हमने चेक करना है इस वॉल का सोलोनाइट का वायरिंग। तो 2 नंबर में चेक किया मैंने, यहाँ पे 1 नंबर में 28 में नहीं बता रहा है, 2 नंबर में 42 में नहीं बता रहा है, लेकिन 2 नंबर बता रहा है 56 नंबर। मतलब देखें ये 56 है। दूसरा वॉल ये कौन सा है? ये है सोलोनाइट वॉल एग्जॉस्ट, ये एग्जॉस्ट का वॉल है। तो ये बता रहा है इसमें, ये लगता हो सकता है तो ये सोलोनाइट एक जगह पे है, तो ये लगता है कुछ कपलर चेंज हो गया है। तो हम नीचे वाले कपलर का चेक कर लेंगे डायग्राम। तो कंफर्म करने के लिए हम ये देखें, ये नीचे वाला, ये देखिए ये नीचे का सोलोनाइट है, ये ऊपर का सोलोनाइट है ये वाला। तो हम नीचे का वायरिंग निकालेंगे इसका, देखें तो निकालेंगे, इसमें डायरेक्ट रखेंगे, चेक करेंगे। तो ये देखिए गाइस मैंने लगा दिया 28 में, ये देखें अभी कंटिन्यूटी आ रहा है। अभी ये इसका मेन प्रॉब्लम है, ये वायरिंग स्वैप हो गया, किसी ने काम किया यहाँ पे। ये देखिए आपको दिखा देता हूँ मैं। तो देखिए ये वायर, ये कपलर भी ये जगह पे है, ये कपलर भी ये जगह पे है। तो किसी ने नीचे का सोलोनाइट का कपलर ऊपर रख दिया, ऊपर का नीचे रख दिया, लेकिन फॉल्ट एक का ही आ रहा है, इनलेट का। तो प्रॉब्लम देखिए ऐसा है, पूरा गाड़ी वाइब्रेशन है, स्टार्टिंग प्रॉब्लम है। अभी कुछ आदमी काम किया इसकी वजह से, बाद में बराबर रखा नहीं। देखिए छोटा सा प्रॉब्लम के लिए इतना बड़ा काम निकल गया इसका, मिसफायर है पूरा। अगर ये प्रोसीजर के साथ अगर नहीं चेक करेंगे तो बहुत से लोग क्या करेंगे, इसका स्पार्क प्लग चेंज करेंगे, कॉइल चेंज करेंगे, क्योंकि मिसफायर है ना, तो कॉइल चेंज करेंगे, स्पार्क प्लग चेंज करेंगे, फिर भी सेम है, फिर क्या करेंगे, दूसरा इंजेक्टर क्लीनिंग करेंगे, तो बहुत सारा काम। अभी देखिए प्रोसीजर के साथ चेक करने के टाइम कितना टाइम लग गया, ये ज़्यादा से ज़्यादा 20 मिनट में, तो आधे घंटे में काम खलास हो गया। तो गाइस आप कुछ भी काम कर रहे हो तो अगर प्रोसीजर के साथ चेक कर रहे हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छा है। तो ये हम लगा देते हैं और चेक कर लेते हैं एक बार चालू करके। तो हमने ये कपलर लगा दिया, एसएम भी लगा दिया, अभी गाड़ी चालू करके चेक कर लेते हैं। तो गाइस ये देखें गाड़ी स्टार्ट कर दिया मैंने स्टार्ट कर दिया। अभी देखें अभी तो फ़िलहाल नॉर्मल है, अभी कुछ पूरा वाइब्रेशन ऐसा कुछ नहीं है। पहले तो क्योंकि गाड़ी चालू करेगा ऐसा पूरा हिलेगा। तो अभी तो फ़िलहाल ओके है, एक बार इसको ट्रायल करेंगे, ट्रायल करके फिर भी फॉल्ट चेक करेंगे, अगर फॉल्ट है नहीं है। और इसका ऑयल क्वालिटी भी चेक करेंगे, ऑयल क्वालिटी कैसा है, अच्छा है क्या बैड है। कि ऑयल भी अगर बराबर नहीं है तो भी ये वेनस का फॉल्ट आएगा। और फॉल्ट भी देख लेते हैं इसका। तो यहाँ पे देखिए कुछ फॉल्ट नहीं है, तो इंजन में दिखा देता हूँ। यहाँ पे भी देखिए कुछ फॉल्ट नहीं है। ये देखिए DME, ये DME इंजन है, ये पूरा ग्रीन है, कुछ फॉल्ट नहीं है। ये फॉल्ट जो है वो दूसरा अलग अलग कंट्रोल का है। तो गाइस अभी तक तो ओके है, अभी ठीक है। अभी इसको ट्रायल करेंगे, ट्रायल करने के बाद में अगर कुछ कस्टमर का कंप्लेन है, गर्म होने के बाद में कुछ वाइब्रेशन आता है या तो कुछ है, वो अलग बात है, वो अलग चेक करेंगे। लेकिन ये फॉल्ट के लिए ये प्रोसीजर कंप्लीट हो गया, तो हमें प्रॉब्लम मिल गया। तो टेस्ट प्रोसीजर पूरा कंप्लीट करने की ज़रूरत नहीं है। वो डायरेक्ट वहाँ से अगर वो बोला ऑलरेडी फ्यूज वायरिंग चेक करने के लिए वायरिंग में प्रॉब्लम मिल गया तो खलास पूरा प्रोसीजर करने का ज़रूरत नहीं, आप वहाँ से कैंसिल कर सकते हैं। अगर आपको प्रॉब्लम नहीं मिला तो आप पूरा प्रोसीजर करें, प्रॉब्लम 100% मिलेगा किधर न किधर। तो ओके गाइस, थैंक यू, टेक केयर, लाइक एंड सब्सक्राइब।